هيا على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. امام دار الحجرت مالک بن انس ازبی رحمت اللہ علیہ، آپ کا نام و نسب یہ ہے امام دار الحجرت ابو عبداللہ مالک بن انس بن مالک ابو عامر نافع بن عمرو بن حارث بن عثمان بن جسیل بن عمرو بن حارث ذوی ازبہ ازبی حمیری مدنی رحمت اللہ علیہ. بعض علماء انصاب نے عثمان کے بجائے رمیان بتایا ہے. آپ کا نسب یمن کے مشہور قبیلہ حمیرہ بن سبا سے ملتا ہے، جس کا تعلق یارب بن قحطان سے ہے. امام صاحب کے دادا مالک بن ابو عامر نافع یمن میں کسی مقام میں صدقات و زکوٰۃ کی وصولی پر مامور تھے. بعض حکام کے ظلم سے تنگ آ کر مدینہ منورہ آ گئے اور قریش کی شاخ بنی تمیم بن مرہ سے ولا اور دوستی کر کے اس کے ساتھ رہنے لگے. امام صاحب کے چچا ابو سہیل کا بیان ہے کہ ہم لوگ زوا اسبہ کے قبیلے سے ہیں، ہمارے دادا نے مدینہ آ کر بنی تمیم میں شادی کی، اس لیے ہم لوگ اس کی طرف منسوب ہوئے. یہ حلف ولا کا تعلق حضرت طلح بن عبید اللہ تیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت عثمان بن عبید اللہ تیمی سے قائم ہوا. امام صاحب کی والدہ کا نام عالیہ تھا، جو شریک بن عبد الرحمن بن شریک کی صاحبزادی تھی. قاضی محمد بن عمران تیمی نے کہا کہ امام مالک قبیلہ حمیر سے ہیں اور ہمارے ان کے درمیان نسبی رشتہ ہے. البتہ ان کی والدہ میرے چچا عثمان بن عبید اللہ کی باندھی تھی. ابو عامر نافع بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں اور غزوہ بدر کے علاوہ تمام غزوات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور مالک بن ابو عامر کبار تابعین میں سے ہیں. بڑے عالم و فاضل بزرگ تھے. متعدد کبار صحابہ سے روایت کی ہے، سکہ محدث ہیں. ان کے چار لڑکے تھے، انس، اویس، ابو سہیل نافع، رابع، اور چاروں نے ان سے روایت کی ہے. غالباً انس سب سے بڑے تھے، اس لیے ان کی کنیت ابو انس ہے. چاروں بھائی اپنے وقت کے علماء و محدثین میں تھے. امام صاحب کے والد انس سے ان کے صاحبزادے مالک اور محمد بن شہاب زہری نے روایت کی ہے کہ مدینہ منورہ سے چند میل کے فاصلے پر وادی عقیق ہے. وہیں جراف نامی ایک مشہور نشیبی اور سیلی علاقہ تھا، جہاں کھیت اور باغات تھے. اسی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جاگیر بھی تھی. یہ مقام اپنی سرسبز و شادابی کی وجہ سے بڑا پرکشش تھا. اسی علاقے میں امام صاحب کے والد کا شاندار قصر اور محل تھا، جو قصر المقعد کے نام سے مشہور تھا. امام صاحب کی پیدائش 93 ہجری علاقہ جرف کے ایک حصے ذی مروہ میں ہوئی. بعض لوگوں نے 90 ہجری، 94 ہجری اور 95 ہجری بھی بتایا. عام تذکرہ نویسوں نے لکھا ہے کہ آپ شکم مادر میں 3 سال تک رہے اور بعض نے 2 سال بتایا. امام ابو حنیفہ امام مالک سے عمر میں 13 سال بڑے. انہوں نے امام مالک کے بچپن میں ان کو دیکھا تھا. ایک مرتبہ امام ابو حنیفہ سے لوگوں نے پوچھا کہ مدینہ کے نوخیز لڑکوں کو آپ کیسا پایا، تو کہا اگر ان میں کوئی اونچا جائے گا تو مالک. ایک روایت میں ہے کہ امام ابو حنیفہ نے کہا، میں نے مدینہ میں علم کو بکھرا ہوا دیکھا ہے، اگر کوئی اس کو جمع کرے گا تو یہی لڑکا. ابن غانم کہتے ہیں کہ بعد میں میں نے امام ابو حنیفہ کی بات امام مالک کو سنائی، تو انہوں نے کہا کہ امام ابو حنیفہ نے سچ کہا، میں نے ان کو دیکھا ہے، وہ بڑی سمجھ بوجھ کے آدمی تھے. کاش وہ فقہ کی بنیاد اصل یعنی اہل مدینہ کے اثر پر رکھتے. اب امام صاحب باقاعدہ طلب علم سے پہلے
अपने भाई नज़र के साथ बजाजी करते थे, यानी सूती कपड़े की तजारत में इनके शरीक थे। इसी वजह से इब्तदाई दौर में इनका तारुफ इनके भाई नज़र की नस्बत से होता था और मालिक अख़ुल नज़र यानी नज़र के भाई मालिक कहे जाते थे। और तलब इल्म में मेहनत की वजह से इमाम साहब की शोहरत हुई तो इसके बरक्स तारुफ होने लगा और लोग अल नज़र खुद मालिक यानी मालिक के भाई नज़र कहने लगे। इमाम मालिक की दरसगाह से दीनी व इल्मी फैज़ याफ्ता तलामिज़ा व असहाब की तादाद बहुत ज़्यादा है। काजी अय्याज़ ने तरतीबुल मदारिक में इनके नाम हुरूफ़ तहज्जी पर जमा किए तो इनकी तादाद 1300 से ज़ायद निकली। पहले इनके खोशा चीनों में इनके मशाइख असातिज़ा अकरान व मासरीन और नौउमर के नाम लिखे, फिर अहले इराक, अहले मशरिक, अहले हजाज, अहले यमन, अहले करवान, अहले इंदलिस, अहले शाम के नाम भी दर्ज किए हैं। इब्ने हजर ने इमाम मालिक से रिवायत करने वालों में इनके इन शौख व असातिज़ा के नाम दिए। इमाम मालिक फ़िक़्हे हदीस में शुमार होते थे। इनका फ़िक़्ही मसलक अहले मदीना ख़ास तौर से हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुताबिक था। राय और कयास से भी काम लेते थे। इनके पहले उस्ताद रबिया रई हैं जिनके बारे में इमाम साहब का कौल है रबिया के इंतकाल के बाद फ़िक़्हे की शीरनी ख़त्म हो गई। फतवे में गायत एहतियात। इमाम साहब कहते हैं कि मेरे लिए यह सख्त गिरा बारी है कि मुझसे हलाल व हराम के बारे में पूछा जाए। मैंने अपने शहर में मदीने में ऐसे उलमा व फुकाह को देखा है जिनके नज़दीक मौत फतवा देने से बेहतर थी और अब मैं अपने ज़माने वालों को देखता हूँ कि वो फ़िक़्हा व फतवा के बारे में ख्वाहिश ज़ाहिर करते हैं। अगर इनको यकीन हो जाए कि कल इसका अंजाम क्या होगा तो इससे बाज आ जाएं। हज़रत उमर और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ख़यार सहाबा में से थे। इनके सामने मसाइल आते तो सहाबा को जमा करके इनसे मशवरा करके फतवा दिया करते थे और हमारे ज़माने वालों के लिए फतवा देना फ़ख्र का सबब है, इसीलिए उनको इसी के मुताबिक इल्म दिया जाता है और वह हकीकी इल्म से महरूम रहते। हमारे इस्लाम का यह तरीका नहीं था कि वो कहें यह हलाल है और यह हराम है, बल्कि वो कहते थे मैं इस बात को मकरूह समझता हूँ और इस बात को पसंद करता हूँ, क्योंकि हलाल व हराम वो चीज़ें हैं जिनको अल्लाह और उसके रसूल ने हलाल व हराम बताया। इमाम साहब इत्बाए सुन्नत में बहुत आगे थे, बिदात व मुहदसात से सख्त मुतनफ़िर थे और अकायद में किताब व सुन्नत के सख्त पाबंद थे। हर दीनी मामले में सल्फ व सालहीन को उसवा व कदवा बनाते थे। इनके दौर में एतज़ार, इल्म कलाम, जबर व कदर, रफ्ज़ व खरूज और तरह तरह के मसाइल व फ़र्क पैदा हो गए थे, मगर आप इन सब से दूर रह कर सल्फ के रास्ते पर चलते थे। इमाम साहब के ज़माने में हदीस व फ़िक़्ह की तदवीन का सिलसिला जारी हो गया था। 140 हिजरी और 150 हिजरी के दरमियान आलम इस्लाम के बड़े बड़े शहरों में उलमा इस्लाम ने फ़िक़्ह की तरतीब व तबवीब पर किताबें लिखी। इसके तकरीबन 30 साल बाद इमाम साहब की वफ़ात 179 हिजरी में हुई। इस मुद्दत में बहुत से उलमा ने किताबें मदन और मरतब की जिनमें इमाम साहब नुमाया मकाम रखते हैं। आपकी तसानीफ़ में किताबुल मौता संग मील का हुक्म रखती है। इब्ने नदी ने सिर्फ किताबुल मौता और रसाले अला हारून रशीद का जिक्र किया है। मौता के बारे में इमाम शाफी का कौल है वह ज़मीन पर मौता से ज़्यादा कोई किताब नहीं। कहा जाता है कि इस किताब को इमाम साहब ने खलीफा हारून रशीद की गुजारिश पर लिखा है। अतीक ज़ुबेरी का बयान है कि इमाम साहब ने तकरीबन
10,000 अहादीस से मुंतखब करके मौता को मुरतब किया। अहले सुन्नत का दूसरा फिक्की मसलक मालिकी है, जो इमाम मालिक बिन अनस अजबही मदनी मुतवफ़ी 179 की हिजरी की तरफ मंसूब है। इसका मौलिद व मंशा मदीना मुनव्वरा है और यहीं से पूरे हज्जाज में फैला, फिर बसरा, मिस्र, अफ्रीका, अंदलुस, मग़रिब अक्सा, सकलिया, सौदान में इसको गलबा हासिल हुआ। देश ये मसलक खुरासान, कज़वीन, अबहर, यमन, नीसापुरी, बलाद फारस, बलाद रूम और बलाद शाम में खूब फूला फला। मुकरेजी ने किताबुल खत्त वल आसार में बयान किया है कि मालिकी मज़हब को मिस्र में सबसे रिवाज देने वाले इमाम अब्दुर्रहीम बिन खालिद बिन यजीद बिन याहिया हैं। इनके बाद इमाम अब्दुर्रहमान बिन कासिम ने इसकी इशात की। इस दौर में इमाम मालिक के तलामिज़ा मिस्र में निस्बतन ज़्यादा रहते थे, इसलिए फ़िक्का मालिकी को काफ़ी शोहरत व मकबूलियत हासिल हुई है। आखिर में उस्मान बिन हुकम ने इसकी इशात की और मांस बिन बादेस ने अपनी सल्तनत में बड़े बड़े ओहदे और मनसब पर मालिकी उमरा व हुकाम को कोजा रखा, जिसकी वजह से मसलक को मगरबी अफ्रीका में गलबा हासिल हुआ। इमाम तकीउद्दीन फ़ासी मक्की ने अल अक़दुल समीन में लिखा है कि ज़माने में नवीं सदी अहले मगरिब अक्सर मालिकी मज़हब पर अमल पैरा है। इंद्रिस में इब्तिदा इमाम औज़ी का मसलक राइज था और इसको सबसे पहले साइसा बिन सलाम ने इंद्रिस में दाखिल किया, लेकिन दूसरी सदी के बाद यह मसलक वहाँ से ख़त्म हो गया और इसकी जगह फ़िक्का मालिकी ने ले ली। और इमाम मालिक के तलामिज़ा में से ज़ियाद बिन अब्दुर्रहमान, गाज़ी बिन कैस, याहिया बिन याहिया मुसवदी वगैरह ने मदीना मुनव्वरा से इंद्रिस वापस आकर फ़िक्का औज़ी की जगह फ़िक्का मालिकी की नशर व इशात की। नेज़ हश्याम बिन अब्दुर्रहमान ने इसकी पैरवी का हुक्म दिया। याहिया बिन याहिया को खलीफा हश्याम बड़ी इज्जत व एहतराम की नज़र से देखता था और अंदलस में अहदा कज़ा के लिए वो जिस आलम की निशानदेही करते थे इसको काजी बनाता था। नेज़ दूसरे सरकारी अहदों पर इनके मशवरे से इस मसलक के पैरों रखता था। इन बातों की वजह से अंदलस में फ़िक्का मालिकी खूब तरवीज हुई अल्लामा मुकद्दसी बशारी ने अहसनुल तकासीम में लिखा है कि चौथी सदी हिजरी में मालिकी मसलक इराक, अहवाज, बलाद मगरिब और अफ्रीका में उरूज पर था, जैसे कि इंदलिस में इसको गलबा हासिल था। इमाम साहब का रंग सफ़ेद सुर्खी लिए हुआ था, कद लंबा, सर बड़ा, आँखें बड़ी बड़ी, नहायत वजीह और हसीन व शकील थे। इमाम साहब के ज़माने में हदीस व फ़िक्का की तदवीन का सिलसिला जारी हो गया था। इमाम साहब ज़िंदगी के आखिरी सालों में तकरीबन गोशा नशीन हो गए थे, हत्ता कि जुम्मा व जमात के लिए भी बाहर नहीं आते थे और कहा करते थे कि हर शख्स खुलकर अपना नज़र बयान नहीं कर सकता। इसके बावजूद आपकी मकबूलियत व मर्जियत में कोई फ़र्क नहीं हुआ। एक रिवायत में है कि आपने आखिर में बताया कि मुझे सिलसिला अलबोल का मर्ज़ हो गया है, मैं इस हालत में मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जाना नहीं चाहता कि इससे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तज़ीम व तकरीम में फ़र्क आए, और मैं नहीं चाहता कि अपनी बीमारी का तस्करा करके अल्लाह से शिकवा करूँ। इमाम साहब 22 दिन बीमार रहे। 14 रबीउल अव्वल सन 79 हिजरी को शंबे के दिन वफात पाई। इब्ने कुनान और इब्ने ज़ुबैर ने गुसल दिया। साहबजादे याहिया और कातिब हबीब पानी डालते थे। वसीयत के मुताबिक सफ़ेद कपड़े का कफन दिया गया और अमीर मदीना अब्दुल अजीज़ बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम ने नमाज जनाजा पढ़ाई। इंतकाल से पहले तशहुद पढ़ा और ये जुमला कहा, लिल्लाहुल अम्र मिन कबल व मिन बादे, और जन्नतुल बकी में दफन किए गए। इमाम साहब की वफ़ात आलम इस्लाम का हादसा फाइदा थी।
उलमा ने ताज़ियती कलमात कहे, आपकी बुलंदी दर्जात के ख्वाब देखे, शोरा ने मरसिए कहे और जहाँ जहाँ खबर पहुँची रंज व गम की फिजा पैदा हुई। असद बिन खर्रात का बयान है कि हम लोग बगदाद में इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी के हलके दर्स में थे। एक शख्स अफ्ता व खिजां इनके पास गया, इसके बाद इमाम मोहम्मद ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़कर कहा, कितनी बड़ी मुसीबत आ पड़ी, मालिक बिन अनस वफात पा गए, हदीस के अमीरुल मोमिनीन वफात पा गए। जब मस्जिद में यह खबर फैली तो हर तरफ गम व अंदोह का मंजर पैदा हो गया। इब्न हज़म ने लिखा है कि इमाम मालिक के दो लड़के यहिया और मोहम्मद थे और दोनों मुहद्दिसीन के नज़दीक ज़ईफ़ थे। इनके एक पोते अहमद बिन यहिया बिन मालिक थे और तीन चचा थे, अवेस अबू सुहेल नाफे और रबिया। ये तीनों मालिक बिन अबू आमिर नाफा के लड़के थे। इमाम अनस बिन मालिक रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से जो गुफ्तगू की गई है इसमें अगर कोई कोताही या गलती हुई हो तो उलमा कराम हमारी इसलाह फरमाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इस काविश को कबूल व मंजूर फरमाए और उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इत्तफ़ाक़ अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।